आप लोगों को तो पता है ये वाली आइसक्रीम कितनी ज़्यादा फेमस हो गई है, तो मैंने भी ट्राई की, मज़े किया है, बट वो वाली नहीं है कि वाह, मतलब नॉर्मल ही है। तो उसके साथ फिर जैसे मैं आई तो मेरी मम्मा बिरयानी बना रही थी और मैं बहुत खुश हो गई। तो मैंने कहा चलो इनको रेसिपी बता देती हूँ। मम्मा ने आधी स्टार्ट भी कर दी थी, थोड़ी सी रह गई थी, तो मैंने कहा चलो वीडियो ही बना लेती हूँ। ये वाली बिरयानी मेरी मम्मा के पूरे ख़ानदान में फ़ेमस है माशाल्लाह, बहुत मज़े की बनती है। आप लोग बस देख लें इंग्रेडिएंट्स जो सब कुछ थे, और ये वाला जो मसाला है बहुत मज़े का था। अगर आपको इसको अलग सी रेसिपी चाहिए तो आपको ज़रूर दूँगी। फिर मम्मा ने इसको लेयरिंग करना स्टार्ट कर दिया, और लेयरिंग वाला पाउडर मुझे सबसे मज़े का लगता है दिखने में। और धनिया वगैरह डाला, मम्मा ने बहुत प्यारी लेयरिंग की इसको, और मैं बस यही देखती थी, नींबू शीमू डालती थी। उसके बाद फिर गार्निश करने वाला पार्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है। जब मैं कुछ बनाती हूँ ना तो उसको गार्निश ज़रूर करती हूँ, मतलब नूडल्स बनाती हूँ तो मम्मा ने दम पे लगा दी थी। उसके बाद जब ये बिरयानी निकली ना तो मैंने इतनी खाई कि मेरा बस मुझे रिवाइंड करनी पड़ी। उसके बाद ये टिक्कियाँ भी